आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए ख़तरनाक खांसी। जी हाँ, खांसी एक हमारे अंदर बहुत बड़ा मसला है जिसकी वजह से हमारा चैन-वैन सब कुछ ख़त्म हो जाता है। खांसी की वजह से जो हालत इंसान की होती है ना, काबिल बर्दाश्त होती है। उसका हल मैं आपको बताती हूँ खांसी का सौंफ और चाय से। जी हाँ, खांसी के लिए अपना एक ज़ाती नुस्ख़ा आपको बता रही हूँ, दुआओं में याद रखिएगा। खांसी ऐसा खौफनाक मर्ज़ है कि इनफरादी तौर पर ही तकलीफ दा नहीं बल्कि तमाम अहले खाना को बेचैन कर देता है। खांसी की 3 इक़साम हैं। ये आसान और सस्ता नुस्ख़ा तीनों इक़साम की खांसी के लिए यकसा मुफीद है। इसके लिए आपको चाहिए 1 पाव सौंफ, इसको बारीक पीस लें। जब खांसी उठे तो 1 छोटा चम्मच सौंफ का खा लें और फिर ऊपर से 1 चाय का कप पी लें। इंशाल्लाह खांसी ठीक हो जाएगी। मेरा ज़ाती तजुर्बा है कि मेरी ख़तरनाक खांसी चाय और सौंफ के इस्तेमाल से ठीक हुई और इंशाल्लाह आप